Yes, which is so from the power resources we have done with the coal and petroleum resource. Okay, now we have to start with the natural gas. Okay, from the power resource. Which resources we have done? Coal and petroleum. And now the natural gas. So in the natural gas, we found natural gas from where the petroleum deposits are already there. Okay, and it is released when we extract crude oil. When we extract crude oil, so when crude oil is coming to the surface, so natural gas is also coming with it. So it can be used as a domestic or as an industrial fuel also. And what are the places where we have found it? In Russia, Norway, UK, Netherlands. Okay, they are the major producers. And then in India, Jaisalmer, Krishna, Godavari Delta, Tripura, and some other areas offshore in Mumbai. Okay, jaise ki Mumbai High. And then natural gas resources. So, ye sare resources kya hai jahan se hume natural gas milti hai. So, hum is resource ko bhi fossil fuel hai, ye bhi ek, theek hai. So, hum is resource ko bhi kya kar rahe hai, bahut zyada consume kar rahe hai. Jiske wajah se iski bhi depletion jo hai, wo bhi ek alarming rate pe hai. Theek hai? So, then the toxic aur iske saath jab ye release hoti hai the toxic pollutants bhi release hote hain that release from the burning these fuels jab inko hum burn karte hain tab bhi kai toxic jo hamare pollution karte hain theek hai to wo bhi release hote hain to isliye inko bhi hum kya keh sakte hain ki inki burning ko bhi hame check karna chahiye us pe ek rok lagani chahiye jabki unchecked burning that is like an unchecked dripping tap jaise ki koi tap humne chalte chhod di hai तो उस तरह की है कि हम इसकी ये जो बर्न कर रहे हैं फॉसिल फ्यूल इस पे हम रोक नहीं लगा रहे तो उसकी जैसे ही है सेम एग्जांपल है कि जैसे हमने कोई टैप छोड़ दिया तो धीरे धीरे वो क्या होगी टैंकी खाली हो जाएगी ठीक है तो सेम इज लाइक दैट सो अब इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा हाइडल पार्क तो हाइडल पार्क दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द पार रिसोर्स अब हाइडल पार्क कैसे प्रोड्यूस की जाती है दिस इज फ्रॉम द वाटर रिसोर्स विच वाटर रिसोर्स रेन वाटर और रिवर वाटर रेन वाटर और रिवर वाटर दैट इज स्टोर्ड इन द डैम्स हम डैम में पहले इनको स्टोर करते हैं ठीक है देन दैट वाटर इज मेड टू फॉल फ्रॉम द हाइट फिर हाइट से उस वाटर को गिराया जाता है एंड देन फॉलिंग वाटर अगर वो वाटर गिरता है देन इट फ्लोज थ्रू द पाइप्स इन साइड द डैम डैम में पाइप्स हैं उसके थ्रू फ्लो करके टर्बाइन्स में जो टर्बाइन्स में ब्लेड्स दैट हैज बीन प्लेस्ड एट द बॉटम inside of the dam inside of the dam dam mein jo blades or turbines lagi hoti hain to unko move karta hai wo water and then moving blades turn the generator on theek hai aur fir wahi blades generator ko on karke kya karte hain they produce the electricity and this is called hydroelectricity ki wo jo electricity generate hoti hai usko hum kya kehte hain hydroelectricity or hydro power So then the water discharge after the generation. अब डैम हमने बनाया है डैम बना के हमने जनरेट इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट कर ली है उसके बाद जो वाटर नीचे आता है ठीक है जो रिजर्वॉयर से इलेक्ट्रिसिटी बनाने के बाद जो वाटर नीचे फ्लो कर रहा है सो दैट वाटर कैन बी यूज फॉर इरीगेशन उसको हम इरीगेशन के लिए यूज कर सकते हैं वन फोर्थ ऑफ द वर्ल्ड इलेक्ट्रिसिटी पूरे वर्ल्ड को हम कहते हैं हाइड्रल इलेक्ट्रिसिटी के पैराग्वे नॉर्वे ब्राजील चाइना ये कुछ इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं और इंडिया में जैसे कि भाखड़ा नंगल डैम गांधी सागर नागार्जुन एंड दामोदर वैली प्रोजेक्ट ठीक है सो दीज आर सम ऑफ द डैम ये मैप वर्क आपको मैंने सेंड भी किया हुआ है ठीक है ये हम क्लास में भी एक दिन प्रैक्टिस करेंगे मैप को ठीक है हाँ जी बच्चे यस सो दैट दैट मैप वर्क विल कम इन एग्जाम आल्सो सो नाउ सो दिस इज द हाइडल पार्क नेचुरल गैस हाइडल पार्क नाउ नेक्स्ट इज द नॉन अब ये सारे हो गए थे हमारे कन्वेंशनल सोर्स ठीक है कन्वेंशनल सोर्सेज जिसमें कि फॉसिल फ्यूल भी आ गए
और हाइड्रल पावर भी आ गए। अब आते हैं नेक्स्ट हमारे नॉन कन्वेंशनल। कन्वेंशनल कौन से थे? अनकन्वेंशनल सोर्सेस कौन से थे? कन्वेंशनल yes, old resources, common resources which we were using for a long period of time, ठीक है? And now non-conventional कि इनका use अभी new है, ठीक है? They are very new for us कि ज़्यादा time नहीं हुआ है, ज़्यादा long time नहीं हुआ है इनको use करते हुए। Increasing use of fossil fuel, जैसे कि हमने अभी बात की थी कि fossil fuel को जब हम ज़्यादा use कर रहे हैं तो वह pollute भी कर रहे हैं, उनकी shortage भी हो जाएगी, ठीक है? Limited resource भी है। तो प्रेजेंट रेट हमारी कंजम्पशन का वो तो हम डिक्रीज कर नहीं रहे, तो कंटिन्यू हो रहा है, बढ़ने के साथ डिमांड भी बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, दैट इज इंक्रीजिंग। तो हमारे लिए कुछ नए हमने रिसोर्सेज हैं, उनको क्या किया है, फाइंड आउट किया है। सो देयर इज यूज फॉर नीडिंग नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज। और नॉन कन्वेंशनल क्या है? सबसे पहले हम देखते हैं सोलर एनर्जी। सो वी कैन यूज इट इन अ अनलिमिटेड वे, हम जितनी यूज करेंगे ये फिनिश नहीं होगी कभी भी, ठीक है? सो सन हीट एंड लाइट एनर्जी कैन बी फेल्ट अस वेरी एवरी डे। सोलर एनर्जी इट कैन बी ट्रैप्ड फ्रॉम द सन, इट कैन बी यूज इन सोलर सेल। कैसे यूज होती है? सोलर सेल्स में इनको यूज किया जाता है टू प्रोड्यूस द इलेक्ट्रिसिटी। मेनी ऑफ दीज सेल्स आर जॉइंट टूगेदर इन टू अ सोलर पैनल टू जनरेट द पावर, ठीक है? एंड फॉर हीटिंग लाइटिंग पर्पज, बाद में हम उसको पावर को कैसे यूज कर सकते हैं, हीटिंग के लिए, लाइटिंग पर्पज के लिए, बहुत सारे पर्पज के लिए यूज कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी ऑफ यूजिंग सोलर एनर्जी, जो हम सोलर एनर्जी की टेक्नोलॉजी है इसको हम यूटिलाइज करते हैं। बहुत सारे कंट्रीज इससे बेनिफिट भी ले रहे हैं, ठीक है? जहाँ पे बहुत ज्यादा सनशाइन है, ठीक है, जहाँ पे बहुत ज्यादा जैसे ट्रॉपिकल एरियाज हो गए वहां पे भी सनशाइन बहुत है। कई ऐसी एरियाज जहाँ पे सनलाइट बहुत रहती है, तो दे कैन यूज दिस एनर्जी। सो सोलर एनर्जी इज ऑल्सो यूज इन सोलर हीटर, सोलर कुकर्स, ये भी चीजें यूज की जाती हैं, सोलर ड्रायर्स, ठीक है? तो साथ ही साथ डिफरेंट लाइटिंग, ट्रैफिक सिग्नल, तो कई जगह पे ये चीजें यूज हो रही हैं। देन कम्स विंड एनर्जी। विंड भी क्या है हमारे लिए? विंड इज ऑल्सो वी कैन से अनलिमिटेड, वी कैन यूज इट, इट इज अ रीन्यूएबल। दीज आर नॉन रीन्यूएबल, दीज आर रीन्यूएबल रिसोर्स। अगर हम विंड को यूज किया है देन इट विल रीन्यू अगेन, हमारे लिए न्यू अवेलेबल है। यस, इट इज इनएग्जॉस्टेबल। इनएग्जॉस्टेबल जो एग्जॉस्ट कभी नहीं होगा, ठीक है? ये एग्जॉस्टेबल है, ये क्या है? इनएग्जॉस्टेबल भी है और साथ ही साथ क्या है? इनएग्जॉस्टेबल भी है और क्या है? रीन्यूएबल भी है, ठीक है? रीन्यूएबल रीन्यू भी हो जाएंगे, तो सेम टर्म है जो कि इंटरचेंज हम यूज कर लेते हैं। सो देन कम्स द विंड एनर्जी। सो विंड एनर्जी भी इनएग्जॉस्टेबल है। विंड मिल्स हम बनाते हैं फॉर ग्राइंडिंग ग्रेन, लिफ्टिंग वाटर, सिंस द टाइम्स वी हैव यूज्ड, ठीक है? तो ये भी हम यूज कर रहे हैं मॉडर्न टाइम में, विंड मिल्स, हाई स्पीड विंड्स। अब इसमें कैसे यूज करती है विंड मिल? क्या करती है? रोटेट करती है, वो भी एक जनरेटर को कनेक्टेड होती है, ठीक है? और वो आगे जनरेटर जो है वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। विंड फार्म्स, दे आल्सो हैविंग क्लस्टर्स ऑफ सच विंड मिल्स, दे आर लोकेटेड इन द कोस्टल रीजन। क्या कई कोस्टल रीजन जहाँ पे विंड का बहुत ज्यादा फोर्स काम करता है, तो वहां पे ये विंड मिल्स बनाई जाती हैं। माउंटेन पासिस में भी बनाई जाती हैं जहाँ पे की बहुत स्ट्रॉन्ग और कॉन्टिन्यूस विंड्स ब्लो करती हैं। ये नहीं कि विंड एक टाइम पे ब्लो कर रही है, एक टाइम पे नहीं, जिस एरियाज में विंड्स का वर्क ज्यादा काम होता है कि कॉन्टिन्यूसली वहां पे विंड ब्लो करती हैं, वहां पे विंड मिल्स क्या है लगाई जाती हैं। जैसे कि इसके एरियाज हैं नीदरलैंड, जर्मनी, डेनमार्क, यूके, ठीक है? यू कैन डू वन और टू फ्रॉम एवरी कंट्री, ठीक है? एक दो कंट्री आपने हर एक की कर लेनी है। देन कम्स न्यूक्लियर पावर। अब न्यूक्लियर जैसे ये भी कुछ स्टेशंस जो हैं इंस्टॉल किए जाते हैं जहाँ पे कि न्यूक्लियर एटम से एनर्जी बनाई जाती है। न्यूक्लियर पावर इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द एनर्जी स्टोर्ड इन द न्यूक्लियस ऑफ एटम्स, नेचुरली अकरिंग रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जैसे यूरेनियम, थोरियम, इनसे बनाई जाती है ये न्यूक्लियर पावर।
सो दीज फ्यूल्स, अब इनको जो भी हमारे पास ये फ्यूल्स है यूरेनियम थोरियम, इनको एक न्यूक्लियर फिजन में डाला जाता है जो कि न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं. न्यूक्लियर रिएक्टर्स में, ठीक है, न्यूक्लियर फिजन एक प्रोसेस में डाला जाता है जहां से कि ये एनर्जी जो है वो जनरेट करते हैं, पावर जनरेट करते हैं. नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी वी आर डूइंग, वेदर इट इज एग्जॉस्टिबल और इनएग्जॉस्टिबल. सो दीज फ्यूल्स अंडरगो न्यूक्लियर फिजन इन न्यूक्लियर रिएक्टर्स एमिट पावर. तो ग्रेटेस्ट प्रोड्यूसर क्या है, ठीक है, बिकॉज वी आर यूजिंग द फॉर, इसमें हम यूरेनियम थोरियम यूज कर रहे हैं, तो उससे ही हमें, तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, इसको यूज करें. हाँ जी बेटा, तो इट इज ऑल्सो नॉट इनएग्जॉस्टिबल, इनएग्जॉस्टिबल नहीं है, ठीक है, तो हम उसके लिए क्योंकि फ्यूल यूज कर रहे हैं. तो देन अब इसके लिए न्यूक्लियर ग्रेटेस्ट प्रोड्यूसर कौन कौन से है इसके, यूएसए, यूरोप, ठीक है, इंडिया में भी हम इसको प्रोड्यूस कर रहे हैं, राजस्थान, झारखंड में, क्योंकि वहां पे हम, हमें कुछ यूरेनियम थोरियम के डिपॉजिट्स मिलते हैं जिसकी वजह से कि हम इनको यूज कर रहे हैं, और साथ में हमें ये मिलते हैं केरला में भी, ठीक है, तो वहां पे भी न्यूक्लियर पावर स्टेशन इंडिया के लोकेटेड है. तमिलनाडु में भी है, तारापुर, महाराष्ट्र, ठीक है, उसके बाद राजस्थान, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, यहाँ पे भी हमारे कुछ न्यूक्लियर पावर स्टेशन है, हमने इंस्टॉल किए हुए हैं. Then comes the geothermal energy. अब geothermal, geo word किसके साथ related होता है? Geography के साथ है ना, कि हम geography कर रहे हैं, तो geo means किसी area की क्या physical features उसके हैं, ठीक है, तो it is related to nature also. So heat energy obtained from the earth, कि जो हमारी earth के से हमें energy मिल रही है, तो geo मतलब earth से हमें energy मिल रही है, वो क्या है हमारे लिए, जियोथर्मल एनर्जी. टेम्परेचर, क्योंकि हमारी अर्थ में इंटीरियर में क्या है, टेम्परेचर है वो ज्यादा भी, कई किसी जगह पे हमें ज्यादा भी मिलता है, कुछ प्लेसेस ऐसे हैं, ठीक है. एक टेम्परेचर इन द इंटीरियर ऑफ अर्थ राइजेस स्टेडिली एज वी गो डीपर, जैसे जैसे हम डीप जाते जाते हैं टेम्परेचर इंक्रीज होता है अर्थ में, ठीक है. देन समटाइम्स, कुछ टाइम पे ऐसा होता है कि हीट जो है That energy may surface itself. कई बार कुछ एनर्जी जहां से इसको क्रैक्स आ गए या कुछ ऐसा हो गया, तो वो हीट क्या है बाहर आने की कोशिश करती है, क्योंकि अंदर तो मॉल्टन मैग्मा है हमें पता है, ठीक है. इन बिटवीन अगर कहीं से कुछ क्रैक्स इसको मिल जाते हैं, कुछ हो जाते हैं, वे हीट क्या करती है, बाहर आने की कोशिश करती है, ठीक है. एंड दैट एनर्जी मे सरफेस इट सेल्फ इन द फॉर्म ऑफ हॉट स्प्रिंग्स. तो कई जगह पे हमें हॉट स्प्रिंग्स मिल जाते हैं हीट, और उस एनर्जी को हम किसके लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है, जैसे कि मणिकरण में जियोथर्मल एनर्जी यूज हो रही है, वहां पे जियोथर्मल एनर्जी से हम फूड वगैरह भी कुक करते हैं, उस वाटर को इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी यूज किया जाता है. सो दिस हीट एनर्जी कैन बी यूज फॉर जनरेटिंग पावर. देन जियोथर्मल एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हॉट स्प्रिंग हम उसको कुकिंग, हीटिंग, बाथिंग इनके लिए भी यूज कर सकते हैं. और लार्जेस्ट जियोथर्मल पावर प्लांट कहाँ पे है, इन विच कंट्री, पहले यूएसए में है, उसके बाद न्यूजीलैंड, आइसलैंड, फिलीपींस, ठीक है, ये भी आप कर सकते हो. इंडिया में कहाँ पे है, इंडिया में है मणिकरण हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, एंड प्यूगा वैली लद्दाख, ठीक है, तो दो एरियाज में जियोथर्मल पावर स्टेशन हमने किए हुए हैं. देन कम्स द टाइडल एनर्जी. सो व्हाट आर टाइड्स, थर्मल पावर, यस इट इज ऑल्सो लिमिटेड, ठीक है, थर्मल पावर, क्योंकि ये भी हमारे पास उन्हीं एरियाज में है, पर ये है कि वो अपने आप रिन्यू हो रहे हैं, ठीक है, हम जहां से इनको यूज कर रहे हैं वो अपने आप रिन्यू हो रहे हैं, ठीक है. सो देन कम्स द टाइडल एनर्जी. तो जो ऐसे आपको लगे थोड़ा सा कंफ्यूजन, तो उनमें लिखने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, जो आपको क्लियर है वहां पे लिख दो. उसके बाद नेक्स्ट कम द टाइडल एनर्जी. एनर्जी जनरेट्स फ्रॉम टाइड्स. टाइड्स कहाँ पे होते हैं, टाइड्स आर द मूवमेंट इन ओशन वाटर, ठीक है, ओशन वाटर, ओशन वाटर का लेवल क्या होता है, कई बार राइज होता है, कई बार फॉल होता है, ठीक है, ड्यू टू द ग्रेविटेशनल फोर्स, ये आपने किया हुआ है. सो दैट टाइड्स, उन टाइड्स की वजह से फोर्स के साथ ओशन वाटर शोर पे आता है, ठीक है, हाई टाइड में ज्यादा फोर्स होता है, लो टाइड में कम फोर्स होता है, ठीक है, दो हाई टाइड लो टाइड होते हैं. सो एनर्जी जनरेटेड फ्रॉम द टाइड्स, उन टाइड से जो एनर्जी जनरेट होती है, दैट इज कॉल्ड द टाइडल एनर्जी.
सो टाइडल एनर्जी कैन बी कैसे हम बना सकते हैं, बिल्डिंग डैम्स बनाए हमने, ठीक है, एट द नैरो ओपनिंग्स जहां पे सी के साथ कुछ लैंड एरिया है जो सी के साथ जुड़ रहा है, कुछ नैरो ओपनिंग है जहां पे कि वो सी वाटर मेन वाटर के साथ जुड़ रहा है, वहां पे हम डैम बना सकते हैं, ठीक है, वहां पे डैम बना के हम ये टाइडल एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। हाई टाइड में एनर्जी ऑफ टाइड इज यूज्ड टू टर्न द टर्बाइन इंस्टॉल्ड इन द डैम टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी। और कौन कौन से एरियाज हैं जो ये बना रहे हैं, रशिया, फ्रांस, गल्फ ऑफ कच इन इंडिया, दे हैव ह्यूज टाइडल मिल फार्म। तो यहाँ पे ये टाइडल मिल फार्म्स इंस्टॉल किए गए हैं जो कि टाइडल एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। एंड एट द लास्ट दिस नॉन कन्वेंशनल सोर्स इज द बायोगैस। तो बायोगैस ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट पावर सोर्स है। अब इसके लिए हम क्या चीज यूज करते हैं प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है, एक तो नेचुरल गैस होगी, एक ये बायोगैस होगी, ठीक है, ये कैसे हम प्रोड्यूस करते हैं, ऑर्गेनिक वेस्ट। अब ऑर्गेनिक वेस्ट में क्या क्या चीजें आ जाती हैं, जैसे डेड प्लांट, एनिमल मटेरियल, ठीक है, जो भी एनिमल मटेरियल डेड एनिमल, जैसे डंग, काउ डंग हो गया, ठीक है, वो हम यूज कर, एनिमल डंग, किचन वेस्ट, वो भी हम यूज कर सकते हैं। तो ये सारा क्या हमारे लिए ऑर्गेनिक वेस्ट, इन सब को हम यूज कर सकते हैं, दैट कैन बी कन्वर्टेड इनटू गैसियस फ्यूल, और वो गैस फ्यूल बनता है हमारे लिए, जो गैस हम यूज कर सकते हैं एज ए फ्यूल, उसको हम क्या कहते हैं, बायो गैस। सो दिस ऑर्गेनिक वेस्ट इज डीकम्पोज बाय बैक्टीरिया, और इस ऑर्गेनिक वेस्ट को डीकम्पोज किया जाता है उसमें थ्रू द ऑर्गेनिक बाय बैक्टीरिया, जो कि बैक्टीरिया हम बायोगैस डाइजेस्टर्स में डालते हैं टू एमिट द बायोगैस, ठीक है, जिसमें कि मीथेन कार्बन डाइऑक्साइड का मिक्सचर होता है। सो देन बायोगैस एक्सीलेंट फ्यूल है, कुकिंग के लिए भी, लाइटिंग के लिए भी यूज होता है, प्रोड्यूस ह्यूज अमाउंट ऑफ ऑर्गेनिक मेन्योर भी हम इससे प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। सो दिस इज ऑल्सो अ वेरी, सो दीज आर ऑल द नॉन कन्वेंशनल एंड कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज। सो एनर्जी हम कह सकते हैं कि एनर्जी हमें बहुत सारे सोर्सेज में मिलती है, ठीक है, और इस एनर्जी को बहुत सारे ऐसे एनर्जी रिसोर्स है, कुछ कॉस्टली है, कुछ इजीली अवेलेबल भी है, जैसे बायोगैस, ये भी एनर्जी थोड़ी हम कह सकते हैं कि कॉस्टली भी कई बार पड़ जाती है हमें। सो लेकिन जो भी हमारे पास सोर्सेज है, हमें किसी भी सोर्स को वेस्ट नहीं करना है, ठीक है, वी हैव टू यूज एनर्जी एंड सेव एनर्जी ऑल्सो। एंड देन कम्स द, इज एनी डाउट फ्रॉम एनी ऑफ दीज रिसोर्स, ठीक है, सो देन कम्स द बैक एक्सरसाइज क्वेश्चंस। हां जी बच्चे, थ्री कॉमन मिनरल्स दैट वी यूज एवरी डे, एनी कॉमन मिनरल्स दैट वी आर यूजिंग, यस, पेट्रोलियम वी आर यूजिंग, कोल इज ऑल्सो यूज एट मेनी प्लेसेस, नेचुरल गैस, यू कैन राइट एनी थ्री कॉमन मिनरल्स। सो देन व्हाट इज एन ओर एंड वेयर आर द ओर्स ऑफ मेटेलिक मिनरल्स जनरली लोकेटेड, व्हाट इज एन ओर, पहले तो ओर क्या है, देन ओर ऑफ मेटेलिक मिनरल्स, जो मेटेलिक मिनरल्स है वो हमें कहाँ पे मिलते हैं, वेयर आर द ओर्स ऑफ मेटेलिक मिनरल्स लोकेटेड, यस, फ्रॉम ऑनलाइन स्टूडेंट ऑल्सो रेज योर हैंड। हाँ जी, यस, सेकेंड वन, व्हाट इज एन ओर, पहले तो आप फर्स्ट ओर बताओगे, रेज योर हैंड। हाँ जी, यस, फर्स्ट हमने ओर की डेफिनेशन आ गई, रॉक्स फ्रॉम विच वी माइंड द मिनरल्स दैट इज कॉल्ड अ ओर, ठीक है, क्योंकि मिनरल्स हमें इस फॉर्म में नहीं मिलते जिसमें हम यूज करते हैं, रॉ फॉर्म में मिलते हैं, वो रॉ फॉर्म को हम क्या कहते हैं, ओर, ठीक है। हाँ जी, इन विच रॉक्स दैट मेटालिक मिनरल्स आर लोकेटेड, यस, वेयर आर द ओर्स, ये भी आप दोनों पॉइंट्स इसमें लिख सकते हो, ठीक है, वेयर आर द ओर्स ऑफ मेटालिक मिनरल्स जनरली लोकेटेड, आपने यस यू हैव टोल्ड कि दे आर लोकेटेड एट द डेप्थ, ठीक है, नॉट एट डेप्थ, एंड नॉन मेटालिक मिनरल दे आर लोकेटेड एट द डेप्थ, मेटालिक मिनरल्स वी कैन फाइंड देम एट शैलो डेप्थ, ठीक है,
एंड विच पॉइंट यू हैव टोल्ड मेटामॉर्फिक एंड इग्नियस रॉक्स. ठीक है, हम इसमें बच्चे दोनों पॉइंट्स लिख सकते हैं क्योंकि उन्होंने पूछा है कि वेयर आर द ओर्स लोकेटेड, कि वो ओर्स लोकेटेड का है. उन्होंने डायरेक्ट ये नहीं पूछा कि विच टाइप ऑफ रॉक्स वी फाइंड दीज मेटालिक मिनरल्स. ठीक है, ये क्वेश्चन नहीं है. तो ये क्वेश्चन है कि वेयर आर द ओर्स लोकेटेड, वो ओर्स लोकेटेड कहाँ पे है. ठीक है, यस नो. लोकेटेड का मतलब जैसे हम मैप पे लोकेट करते हैं कि यहाँ पे इंडिया है, यहाँ पे यूएसए है, हम लोकेट कर रहे हैं तो वो ओर्स कहाँ पे लोकेटेड है. ठीक है, लोकेटेड मतलब कि हमारे अर्थ में वो कहाँ पे लोकेट है, इसमें हम एरियाज नहीं बताएंगे. वहां डायरेक्ट पूछा होगा नेम द एरियाज. ठीक है, वो एरियाज के नेम पूछे होंगे. इसमें आप ये बता सकते हो कि यस बच्चे क्या आंसर दिया था आपने, वेयर आर द ओर्स लोकेटेड. ओर्स आर लोकेटेड एट द शैलो डेप्थ फॉर द मिनरल्स, फॉर द मेटालिक मिनरल्स. यस एनीवन एल्स? हाँ जी क्योंकि जो हमें पहले सेडिमेंट्री रॉक होती है वही सेडिमेंट्री रॉक बाद में मेटामॉर्फिक बन जाती है. ठीक है, फिर वो चेंज हो जाती है. तो मेटालिक मिनरल्स हैं वो हमें ऊपर मिलते हैं, नॉन मेटेलिक हमें थोड़ी नीचे तक में मिलते हैं. ठीक है, क्योंकि प्रोसेस रॉक साइकिल भी तो हमने किया था ना. रॉक साइकिल जब हम देखते हैं तो उस रॉक साइकिल के क्योंकि वो अगेन इट चेंजेस इनटू लावा, तो वो कैसे चेंज होगी, जब वो डेप्थ में जाएगी तभी चेंज होगी ना. ठीक है, तो मेटालिक हमें ज्यादा डेप्थ में नहीं मिलती है. ठीक है, आप इसमें ये लिख लो कि मेटालिक मिनरल्स वी कैन फाउंड इन विच रॉक्स, इन विच टाइप ऑफ रॉक्स वी फाउंड मेटालिक मिनरल्स, इग्नियस एंड. आप ये लिख लो, ज्यादा कंफ्यूज मत हो. ठीक है, इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स वी फाइंड द मेटालिक मिनरल्स. क्लियर नाउ? यस. देन द नेम टू रीजंस व्हिच आर रिच इन नेचुरल गैस रिसोर्स. हां जी बेटा, कृष्णा गोदावरी डेल्टा एंड जैसलमेर. यहाँ पे इंडिया के हो गए. अगर कुछ वर्ल्ड के पूछ लिए जाए देन रशियन नॉर्थ. ठीक है, अब आपने इसमें नेम टू रीजन पूछा है तो वर्ल्ड के आप बता दो पहले. अगर आपको इंडिया के पूछा जाता तो इंडिया के बता दो. ठीक है, देन कम्स विच सोर्सेज ऑफ एनर्जी वुड यू सजेस्ट फॉर. अब रूरल एरियाज के कौन से सोर्सेज ऑफ एनर्जी आप सजेस्ट करोगे रूरल एरियाज के लिए. हाँ जी, क्योंकि आपने सजेस्ट करना है. ठीक है, ये सजेशन है तो ये सजेशन डिफरेंट भी हो सकती है. अब रूरल एरियाज में हम बायोगैस बना सकते हैं, कोस्टल एरियाज में टाइडल एनर्जी बना सकते हैं, एरिड रीजन में विंडमिल बना सकते हैं. तो मतलब डिफर कर सकते हैं सजेशन. तो ये सजेशन सबके डिफरेंट होगी तो यू कैन डू इट ऑन. यस नेक्स्ट, गिव फाइव वेज. एरिड मतलब ड्राई, जहां पे वाटर भी अवेलेबल नहीं है हमें. ठीक है, डेजर्ट एरियाज हो गए. ठीक है, डेजर्ट एरियाज, देन वहां पे विंड का काम बहुत है डेजर्ट एरियाज में. जियोथर्मल वो तो डिपेंड करता है ना कि वहां पे हमें अवेलेबल है कि नहीं, विंड मिल तो हो सकती है. ठीक है, देन नेक्स्ट कम द गिव फाइव वेज विच यू कैन सेव एनर्जी एट होम. अब ये भी सबके सेम डिफरेंट कर सकते हैं. दिस कैन डू योरसेल्फ. फाइव वेज यू कैन सेव एनर्जी एट योर होम. हाँ जी आरिश, यू कैन डू इट योरसेल्फ. यस एवरीवन, फाइव वेज हमें स्विच ऑफ करने चाहिए लाइट्स, हमें सेव एनर्जी कैसे कैसे सेव करनी है. ठीक है, यस. सो नेक्स्ट, विच वन इज नॉट द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मिनरल्स. हाँ जी, यस, दे आर इनएग्जॉस्टिबल. हम मिनरल्स क्या है, सिंपल सी बात है, दे आर एग्जॉस्टिबल. ठीक है, कोई भी मिनरल ऐसा नहीं है जो इनएग्जॉस्टिबल हो. सो देन नॉट ए प्रोड्यूसर ऑफ माइका. कहां पे माइका प्रोड्यूस नहीं होता है. इसमें है आपके पास झारखंड की है तो फिर आप कर लेना. ओके, द क्वेश्चन इज डिफरेंट इन ओल्ड एंड न्यू बुक्स.
वन क्वेश्चन आपकी ओल्ड बुक्स में है, नहीं कर लो कोई बात की, इसमें तो नहीं है कि जहां पे माइका प्रोड्यूस नहीं होता है कौन सा है, कर्नाटका, ठीक है, तो आप प्रोड्यूसर ऑफ माइका कर लो, जो उसमें नहीं होगा उसको माफ कर देना। देन लीडिंग प्रोड्यूसर ऑफ कॉपर, ठीक है, इट इज चीन। देन विच ऑफ द फॉलोइंग प्रैक्टिसेस विल नॉट कंजर्व एलपीजी इन योर किचन, डी ऑप्शन है कि अगर हम ओपन फ्लेम पे, लो फ्लेम पे ओपन करके लिड को काम कर रहे हैं तो उससे भी हमारी सेविंग्स नहीं होगी, ठीक है। सो देन रीजंस, अब इसमें जो इससे जो नेक्स्ट वाला है, न्यू बुक दिखाना बेटा एक मिनट, यस, इसमें डिफरेंसेस भी है रीजंस भी है। जो डिफरेंसेस है वो तो आप इजीली कर सकते हो, कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल, देन बायोगैस नेचुरल गैस, फेरस नॉन फेरस, मेटालिक नॉन मेटालिक, उसके बाद आते हैं रीजंस, गिव रीजंस, यस, फर्स्ट गिव रीजन फॉर द एनवायरमेंटल एस्पेक्ट मस्ट बी केयरफुली लुक्ड इनटू बिफोर बिल्डिंग ह्यूज डैम्स, यस, कि हम ह्यूज डैम्स बना रहे हैं तो उसके लिए हम एनवायरमेंटल एस्पेक्ट को देखना पड़ेगा, व्हाई, क्यों हमें डैम्स बनाने से पहले एनवायरमेंटल एस्पेक्ट को ध्यान में रखना पड़ेगा। यस, नो वन फ्रॉम ऑनलाइन आल्सो, हाँ जी, क्योंकि जब भी हम डैम बनाते हैं डैम में एक पीछे रिजर्वायर क्रिएट होता है, पहले तो रिवर थी, हमने डैम बना दिया, तो उस डैम के पीछे क्या बनेगा, एक रिजर्वायर बनेगा बड़ा सा, ठीक है, जिसमें कि वाटर कलेक्ट होगा। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि जहाँ पे रिजर्वायर बन रहा है तो वो रिजर्वायर आसपास के विलेजेस को तो नुकसान नहीं पहुंचा रहा, एक ठीक है, एक तो वो चीज हो गई। उसके बाद एनवायरमेंटल, एनवायरमेंटल एस्पेक्ट में और क्या होगा, क्योंकि डैम्स के कारण जो पिछले वाले एरियाज है जहाँ पे की रिजर्वायर बना है तो वो जो लो एरियाज है वहां पे तो कंप्लीट फ्लड की पोजीशन आ जाती है, ठीक है, यस, तो डैम्स तो वो तो जो ओल्ड डैम हो गया वो टूटा था कहीं पे डैम, तो वो तो अगले वाले सारे, तो ये हमें एनवायरमेंटल एस्पेक्ट इसको भी कंसिडर रखना है कि उस एरिया में बनाना चाहिए जहाँ पे इनहेबिटेंट्स, लोकल इनहेबिटेंट्स है उनको नुकसान ना हो, ठीक है। तो हमने सारी चीजें कि वहां पे किसी कोई भी एरिया से लोग है वो डिस्प्लेस ना हो, कि उनको अपने घर को छोड़ के जाना पड़े कि वहां पे हम डैम बना रहे हैं, ठीक है, ऐसी सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। तो फ्लड्स वगैरह की सिचुएशन प्रॉपर हर एक एरिया से कंसिडर करके फिर ही हमें वहां पे डैम बनाना चाहिए, देन वी मस्ट कंसिडर डैम बाय keeping in aspect every situation that inhabitants they are also not displaced, okay, and there should not be any flood situation in the future, and in the low lying areas they will also not be over flooded, okay. And then why most industries they are concentrated around coal mines, coal mines ke aas paas hi kyu industries zyada tar hoti hain, haan ji, क्योंकि हम कह सकते हैं कि कोल क्या है, बहुत ज्यादा यूज होता है एज ए फ्यूल इन इंडस्ट्रीज एज वेल, ठीक है, कोई भी इंडस्ट्रीज उसको रन करने के लिए फ्यूल, एक कोल इंपॉर्टेंट फ्यूल है, सो दैट इज व्हाई मोस्ट इंडस्ट्रीज वहीं पे लोकेट हो जाती है, बिकॉज द कैरी ऑफ ट्रांसपोर्ट रॉ मटेरियल, तो वहां पर इंडस्ट्रीज तक कोल को लेके जाना, कैरी कोल टू द इंडस्ट्रीज इट बिकम्स इजी, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन का उनका खर्चा कॉस्ट लेस हो जाती है ट्रांसपोर्टेशन की, सो दैट इज व्हाई दे सेट अप इंडस्ट्रीज नियर टू द कोल माइंस। So then why petroleum is referred as black gold? Anji beta. Kyunki petroleum kya hai? Bahut important hai, valuable resources hai. Then or bhi mostly from every small thing to industry. Theek hai? Small vehicle to industries they are also using this petroleum as a fuel. Theek hai? To bahut important hai. To isiliye that is why it is also called black gold. एनी अदर पॉइंट यू वॉन्ट टू एड, क्योंकि इसमें आप ये भी लिख सकते हो कि इसमें जो क्रूड ऑयल के साथ वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट है, डीजल, पेट्रोल, कैरोसिन, बैग्स,
ठीक है, लुब्रिकेंट्स, प्लास्टिक्स, पेट्रोलियम डेरिवेटिव्स, ये सारी चीजें बहुत यूज होती हैं और सारी चीजें ही हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल है, इसीलिए इसका ब्लैक गोल्ड कहा जाता है, क्योंकि पेट्रोलियम एंड इट्स डेरिवेटिव्स है, ऑल आर बोथ इंपॉर्टेंट। ठीक है, सो देन कम्स द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेरिंग कैन बिकम अ मेजर एनवायरमेंटल कंसर्न, हाउ क्वेरिंग कैन बिकम अ मेजर एनवायरमेंटल, क्वेरिंग क्या होती है, हम सरफेस के ऊपर ही माइनिंग कर रहे हैं, हमें ऊपर ऊपर मिनरल्स अवेलेबल हैं, हम उन मिनरल्स को निकाल के क्वेरिंग कर रहे हैं। ठीक है, अभी इसमें एक अभी लेटेस्ट मूवी भी आई थी जिसमें भी कौन सी नॉइस पोल्यूशन भी हो सकता है, अपर सरफेस को हम कर रहे हैं नेचुरल हैबिट, जैसे अभी एक मूवी आई थी लॉयन, पता नहीं नाम नहीं मुझे याद आ रहा, उसमें भी शेर नहीं पता नहीं थी, उसमें भी वो क्या था, वो नेचुरल हैबिटेट है उनका फॉरेस्ट, और उसके बीच में क्वेरिंग करके इतनी बड़ी खाई हमने बना दी है, तो वो लॉयन जो है वो शेरनी क्या था अपने, उसका घर क्या था, उसका फॉरेस्ट था इन बिटवीन, वो सारी माइनिंग करके क्वेरिंग करके हमने बीच में खाई बना दी, अब उसका वो घर भी वहां क्योंकि उसका हैबिटेट था, अब हैबिटेट डिस्ट्रॉय हो गया, जिसकी वजह से उनका अपना घर उस ये स्टोरी उस पे बनी हुई है। ठीक है, कि वो अपने घर वापस नहीं जा रही क्योंकि हमारी क्वेरिंग से, एक तो हम इसमें कर सकते हैं कि नेचुरल जो एनवायरमेंटल है वो हमारा डिस्ट्रॉय हो रहा है, ठीक है, नेचुरल हैबिटेट डिस्ट्रॉय हो रहा है, पॉल्यूशन हो रहा है उस साथ साथ के जो एरियाज है क्वेरिंग, क्योंकि वो सरफेस पे हो रही है, तो जब हम क्वेरिंग करते हैं तो पॉल्यूशन भी होता है। ठीक है, और साथ साथ में जो आस पास देखो हमने की थी किसमें की कोल माइंस यहाँ पर स्टार्टिंग में Everywhere there is dust and black is available. ठीक है, तो वो क्या था, आसपास के एरिया में पॉल्यूशन भी हो रहा है, डस्ट भी हो रही है। ठीक है, तो उनको जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं उस एरियाज में उनको भी प्रॉब्लम हो सकती है, जो वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको भी कई तरह की हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है, हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं। ठीक है, सो देन दिस क्वेरी कैन बिकम अ मेजर एनवायरमेंटल कंसर्न। ठीक है, और एक हम वैसे तो जितने भी हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज है सारी ही हमारे एनवायरमेंट के लिए कंसर्न है। ठीक है, सो यू कैन ऐड राइट दीस पॉइंट्स इन क्वेरिंग आल्सो। ठीक है, सो एनी पॉइंट, अदर पॉइंट यू वांट टू ऐड इन क्वेरिंग? यस बेटा, सो इसके बाद जो डिफरेंसेस है कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल, किसी और क्वेश्चन में कोई डाउट? बाकी तो हमने डिस्कस किए हुए हैं, फेरस नॉन फेरस, बायोगैस और नेचुरल गैस, ये भी हमने अभी किया है, मेटालिक नॉन मेटालिक। ठीक है, आप इसमें सारे में एग्जांपल जरूर बता देना, मेटालिक नॉन मेटालिक में एग्जांपल, फेरस नॉन फेरस में एग्जांपल होगी, कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल में एग्जांपल, और बायोगैस और नेचुरल मैक्स में आप थोड़े से पॉइंट, तीन चार पॉइंट लिख सकते हैं। ठीक है, ओके देन, थैंक यू बेटा।